बहराइच से सुनिए हमारे संवाददाता के साथ जनता की जुबानी। खास प्रोग्राम हम करेंगे, हम बनेंगे जनता की आवाज में। देखा कि किस तरह से लोग मतदान को लेकर के क्या क्या कह रहे हैं। देखा पूरी रुझान विधानसभा 285 महसी से। भारत के आज में मौजूद हूँ विधानसभा 285 के ग्राम बैरिया में। यहाँ में जो लोग वोट डाल के आए हैं उनसे मैं बात करूंगा और उनसे पूछूंगा किस मुद्दे पे वोट डाला है। क्या नाम है आपका? रमेश मिश्रा। आपने वोट डाल दिया है? जी। उंगली दिखाइए, निशान दिखाइए। डाल दिया। किस मुद्दे पे आपने वोट किया है? योगी जी को। जी। आपका क्या नाम पड़ता है? केवल बता देता है। आपने वोट डाल दिया है? निशान दिखाइए। किस मुद्दे को लेकर आपने वोट डाला है? विकास। और कोई दूसरा मुद्दा? आपका क्या नाम पड़ता है? आपने वोट डाल दिया? उंगली दिखाइए। किस मुद्दे को लेकर आपने वोटिंग किया? अपने विकास के मुद्दे को लेकर योगी जी को सपोर्ट किया। आपने वोट डाल दिया है? आपका मुद्दा क्या रहा वोट डालने से? हमारा मुद्दा वही नहीं है, हमने योगी जी को वोट किया है और सुरक्षा की। उनके कार्य से आप सहमत? क्या नाम पड़ता है? मैंने बोल चुका है योगी जी के विकास के लिए मैंने वोट। क्या नाम पड़ता है? पम्मू तिवारी। आपने वोट डाल दिया है? अभी नहीं। आप किस मुद्दे को लेकर वोट करेंगे? हम प्रदेश व राष्ट्र के हित के लिए वोट करेंगे। क्या नाम पड़ता है आपका? आपने वोट डाल दिया है? किस मुद्दे को लेकर वोट डालेंगे? अभी कुछ महिलाएं भी हैं यहाँ से, उनसे मैं बात करने की कोशिश करूँगा। आइए, वोट डाल दिया आपने? अभी नहीं डाला। वोट डालने जा रहे हैं? किस मुद्दे को लेकर आप वोट डालेंगे? किसको वोट करेंगे? आपका मुद्दा क्या है? आपका मुद्दा क्या? आप किसको वोट डालेंगे? बताओ। नहीं, आप किसको वोट करेंगे? क्या नाम है आपका? वोट डाल दिए हैं? दिखाइए, निशान दिखाइए। किस मुद्दों के लेके वोट डाला है? महिलाओं से पूछ लिया। कमल। अभी हमारे और लोग जुड़े, उनसे मैं बात करूंगा। क्या नाम है आपका? वोट डाल दिया है? किस मुद्दे को लेके वोट करेंगे आप? अब भगवान जाने। आप नहीं जानते किस मुद्दे को किसको वोट करेंगे? कहा इसको देना उसको कह सकते हैं, यहाँ वो नहीं है। अरे ठीक है, राम जाने। वोट डाल दिया, डालना है अभी? किस मुद्दे को लेकर वोट करेंगे? अभी हम महिलाएं भी जुड़ी हैं, मैं इनसे भी बात करने की कोशिश करूंगा। अम्मा एक मिनट रुकना। क्या नाम है आपका? वोट डाल दिया आपने? अभी डालने जा रही है? कौन से मुद्दे को लेकर वोट करेंगे? और हमारे साथ कुछ लोग और जुड़ चुके हैं। क्या नाम है तुम्हारा? वोट डाल दिया आपने? निशान दिखाइए, निशान दिखाइए। किस मुद्दे को लेकर वोट डाला आपने? आप क्या पूछते हैं? आपका क्या नाम?